असल अल्लाह वरक आप सबको रमज़ान की राहतों नेमतों और बरकतों से वाला करे करें तो इंशाल्लाह राजीज आज हम बात करेंगे छोटी नेकी बड़ा सवाब में दो ऐसी चीज़ों के बारे में जो हम सब चाहते हैं दो काम हैं और उनके दो ऐसे बदले मिलेंगे हमें जिसकी हम सब ख्वाहिश करते हैं कि हमें ये मिले और हमारी पूरा रमज़ान ये कोशिश रहेगी कि हमें ये हासिल हो अब वो पहला काम कौन सा है पहला काम अबू है, कुछ शाफर माते हैं मनसामा नबीम शाफर में मन सामा जिसने रमज़ान का रोज़ा रखा ईमान एहत ई ईमान की हालत में सवाब की नीयत से वो फिर मातद दम जम्बी उसके पिछले सारे गुना माफ़ कर दिए जाएंगे अल्लाह उसके पिछले गुना माफ़ फरमा देंगे ये है वो पहला काम जो हम सब करेंगे इन अल्लाह की तोफीक से और उसके बदले में हमें क्या मिल रहा है वो फिर भी पिछले गुना सुरा काम जिसकी तरफ हम सब की तोज बहुत कम जाती है वो कौन सा काम है वो ये है कि सलमान फासी रजिया कहते हैं कि नबी करीम सलम ने शार फरमाया जो कोई अपने ग़ुलाम से काम के बोझ को हल्का कर दे रमज़ान में कि उसने रोज़ा रखा हुआ है गुलाम ने तो उस पर से काम के बोझ को हल्का कर दे तो अल्लाह ताला उसके गुनाहों को बख्श देगा एक फ़ायदा हासिल हुआ दूसरा फ़ायदा क्या है कि अल्लाह ताला उसको जहन्नम की आग से आज़ाद तो सवाब है जिसको हासिल करने की हम सब कोशिश करते हैं पूरा रमज़ान अल्लाह हम सबको तौफीक दे हमने इबादत करनी है और अल्लाह से यही दुआ करनी है कि अल्लाह हमारे गुनाहों को माफ फरमा दे अल्लाह हमें जहन्नुम की आग से आज़ादी दिलवा दे तो मैं आपकी तवज्जो दिलवाना चाहती हूँ ऐसे काम की तरफ जिसकी तरफ हमारी तवज्जो जाती नहीं देखिए इस हदीस को सामने रखते हुए हमने क्या करना है अगर आप एक टीचर हैं तो अपने स्टूडेंट से काम के बोझ को हल्का कर दें ताकि वो रोजा सुकून से रख सके और इबादत कर सके अल्लाह की और अगर आप पेरेंट्स हैं तो अपने बच्चों के ऊपर से काम के बोझ को हल्का कर दें ताकि वो सुकून से रोज़ा रख सकें और उनको इबादत के लिए टाइम मिल सके और फिर अगर आप एक शोहर हैं तो अपनी वाइफ पर से काम के बोझ को हल्का कर दें इसी तरह अगर आप किसी फैक्ट्री या कारखाने के मालिक हैं तो अपने वर्कर्स के ऊपर से काम के बोझ को हल्का कर दें इससे क्या फ़ायदा इससे ये फ़ायदा होगा कि अल्लाह ताला आपके गुनाहों को माफ फरमा देगा और दूसरा फायदा ये होगा कि अल्लाह ताला जहन्नुम की आग से आज़ाद कर देगा तो आज से ही ये काम स्टार्ट करें ताकि आपका भी और आपके मातहत लोगों का भी रमज़ान अच्छा गुजर सके